नमस्कार, आप देख रहे हैं हिंदुस्तान की समस्या और मैं हूं आपके साथ कीर्ति सिंह। आइए रुक करते हैं खबर की ओर। भीषण गर्मी झेल रहे उत्तर प्रदेश के लोगों को मौसम ने जल्द राहत मिलने की उम्मीद जताई थी, जो कल शाम को रिमझिम बारिश और तेज हवा भी चली। आज पिहानी में हुई तेज हवा के साथ रिमझिम बारिश भी हुई। भीषण गर्मी से लोगों ने राहत की सांस ली। हालांकि सुबह के समय धूप निकली। आज दोपहर को आसमान में बादल छा गए, कहीं धूप कहीं बादलों की आवाजाही से मौसम सुहाना हो गया है। नीतीश कुमार, जिला ब्यूरो चीफ, जनपद हरदोई की रिपोर्ट। ऐसी खबर से जुड़े रहने के लिए देखते रहे हिंदुस्तान की समस्या।